नमस्ते दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको अपने कबूतर के लोफ्ट का टूर कराने वाला हूं और मेरे कबूतर का दाना पानी, उसका सेटअप कैसा है, सब कहाँ रहते हैं, वो सब आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो वीडियो में बने रहना दोस्तों, और अंत में अपने कुछ प्यारे कबूतरों का भी दिखाऊंगा। तो दोस्तों वीडियो में बने रहना। दोस्तों आप लोग पहले मेरे कबूतर लोफ्ट को बाहर से देख सकते हैं। यही है, इसी में हमारे सारे कबूतर रहते हैं। मैंने इसे इस तरह रखा है कि मेरे कबूतर अच्छे से रह सके, उसे उड़ने को मिल सके। अब चलिए आपको अंदर लेके चलता हूँ। ये हमारे लोफ्ट का अंदर का सेटअप आप देख सकते हो। मैंने इनके बैठने के लिए अलग अलग जगह बनाई है जहाँ मेरे सारे कबूतर बैठते हैं, देख सकते हो दोस्तों। और साथ ही ये बहुत ही खूबसूरत लगते हैं बैठते हैं तो। मुझे सिर्फ यही चीज़ अच्छा लगता है, जब मैं गेट खोलता हूँ तो सभी कबूतर बाहर निकल कर उड़ने लगते हैं। अब दोस्तों हम अपने कबूतरों के लिए दाना यहाँ रखते हैं, और इसका जो भी सामान है दाना से रिलेटेड सब यहाँ रखते हैं। छल्ला वगैरह सामान सब हम यहीं रखते हैं पीछे की तरफ, क्योंकि लोफ्ट में जगह नहीं है तो हम पीछे की तरफ बनाए हैं दाना पानी रखने के लिए। और दोस्तों मैं पानी को यहाँ देता हूँ, फिर उसके बाद जब मैं कबूतरों को अंदर करता हूँ तो दाना को फिर यहाँ से दे देता हूँ और पानी भी अंदर डाल देता हूँ। अब बारी आती है हमारे कबूतरों से मिलने का। दोस्तों यह हमारा फैंसी कबूतर है जो एकदम शांत रहता है और सबसे बड़ा है साइज़ में, लेकिन शांत रहता है। और यह हमारा तेज कबूतर है जो किसी से भी झगड़ा हो जाता है, बहुत फाइट खेलने का शौक़ है इसको। और यह है हमारा कल्लू जो बहुत ही डरपोक है, बहुत ज़्यादा डरपोक है दोस्तों। ये साइज़ में बड़ा है, दिखने में बहुत खूंखार है, लेकिन ये बहुत ही डरपोक है। इसको पकड़ने जाओगे तो डर जाता है। और ये राखड़ भी हमारा बहुत ही डरपोक है, देख सकते हो मैं हाथ लगा रहा हूँ तो कैसे भग रहा है। दोस्तों अगर आपके पास भी कबूतर है तो आपको पता होगा कि इन बच्चों को देखना कितना अच्छा लगता है। दोस्तों मैं इन बच्चों का बहुत ही ध्यान रखता हूँ और इनके खाने पीने की जगह और रहने की जगह को हमेशा चेक करते रहता हूँ। तो आप लोग को तो पता होगा कि इनको पकड़ना और छूना कितना अच्छा लगता है। दोस्तों कबूतर पालने में सिर्फ उसे दाना पानी देना ही नहीं, बल्कि कबूतर के लोफ्ट को साफ़ सफाई भी करना बहुत ज़रूरी होता है। मैं हमेशा समय समय पर रोज़ अपने लोफ्ट को साफ़ करता हूँ। दोस्तों देख सकते हो मैंने कितने अच्छे से साफ़ किया अपने लोफ्ट को। सच बताऊँ तो कबूतर पालना मेरा शौक़ ही नहीं, मुझे इनके साथ टाइम बिताना, समय बिताना, इनको दाना देना बहुत अच्छा लगता है। तो दोस्तों ये था हमारे लोफ्ट का कंप्लीट टूर। अगर आपको हमारे लोफ्ट और कबूतर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना। और दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।